Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, dear viewers. Assalamu alaikum. Jaisa ki pichle lecture ke andar, pichle video ke andar humne aapke sath discuss kiya moments. Kya discuss kiya? Moments aapke sath discuss kiye. Moments about mean, yani ki central moments. And moments about provisional mean, yani ki kisi bhi value se. And moments about zero, yani ki origin se. Unke formula discuss kiye, individual ke liye, discrete ke liye, and continuous ke liye. Ab hum is lecture ke andar to jo humne moments discuss kiye, central moments, moments about provisional mean A and moments about zero, to hum unki practical examples discuss karenge. Practical examples yani ki numerical example hum discuss karenge. Unme jo sabse pehle jo hum discuss karenge wo hai central moments, moments about mean. Jab deviations mean se rehte hain, jab deviations rehte hain mean se, aur before averaging them raise the powers, powers ko raise karte jaye 1 2 3 4, so we compute first four moments about mean, first four central moments, isi tarah first four moments about provisional mean A, first four moments about zero. So first of all we discuss the practical example, numerical example for the central moments. Hamare paas ye example hai, calculate first four moments about mean, about mean. Yahan pe kya aa gaya mean. Yaad rakhiyega jab bhi aap question padhe to question ke andar aap dekhen ki aapko kaun se moments chahiye, wahan pe wo mention kiya hoga. Matlab jis tarah yahan pe unhone kaha hai ki first four moments about mean, to iska matlab hai hame deviations mean se chahiye, central moments chahiye for the data 1.05, 1.07, 1.19, 1.45. These are the four values. Number of observations here 4. Okay, individual series, ungrouped data. Now we use the formulas for central moments using individual series, using ungrouped data. So first of all, we need to find sample mean. We need to find x bar. हमें arithmetic mean चाहिए for the further calculations. सबसे पहला काम क्या करेंगे आप? Mean find करेंगे. तो n यहाँ पे कितना है? 4. 1, 2, 3, 4. And x bar हमें पता है कि arithmetic mean या x bar या mean बराबर होता है individual के लिए जितनी भी values हैं उनको जमा करें और उनकी तादाद पर divide करें. हमने values को क्या किया? जमा किया, उनकी तादाद पर डिवाइड किया, जमा करने के बाद 4.76, डिवाइड करने के बाद 1.19, 1.19 इज द एक्स बार या अरिथमेटिक मीन या मीन. मीन हमारे पास आ चुका. अब हमें पता है कि द फर्स्ट फोर मोमेंट्स अबाउट मीन हैव फार्मूलास फॉर इंडिविजुअल सीरीज 1. हमें पता है कि द फर्स्ट मोमेंट अबाउट मीन, जो पहला सेंट्रल मोमेंट होता है वो हमेशा किसके बराबर होता है? जीरो के बराबर. m1 बराबर है 0. m1 इज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ फर्स्ट मोमेंट अबाउट मीन, सेकंड मोमेंट अबाउट मीन, थर्ड मोमेंट अबाउट मीन, फोर्थ मोमेंट अबाउट मीन. ये फार्मूला है सेकंड का, थर्ड का एंड फोर्थ का. इन फार्मूलों को देख के काम करें, एक टेबल बनाएं, उस टेबल के अंदर आप डेविएशंस के लिए कॉलम्स बनाएं, डेविएशंस के लिए कॉलम्स बनाएं फार्मूलों को देख के. जिस तरह की हमें पहले फर्स्ट मोमेंट अबाउट मीन, फर्स्ट सेंट्रल मोमेंट के अंदर हमें चाहिए x माइनस x बार, दूसरे में x माइनस x बार का स्क्वायर, तीसरे में क्यूब, चौथे में 4. आप पहले डेविएशन फाइंड करें, फिर स्क्वायर करें, फिर क्यूब करें एंड फिर 4 करें. इसका मतलब है हमें इस वेरिएबल के अलावा चार कारक और चाहिए, x माइनस x बार, x माइनस x बार का स्क्वायर, x माइनस x बार का क्यूब, x माइनस x बार का 4. यहां पे आप इसको यूज कर सकते हैं. अब यहां पे x की वैल्यू लिखी है, यहां पे नीचे टोटल 4.76. अच्छा जी, अब x माइनस x बार, x की वैल्यू क्या है? 1.05,
x bar क्या है 1.19 इसमें से इसको माइनस किया तो मेरे पास ये आंसर आया इसमें से इसको माइनस किया आंसर आया है सारी x की वैल्यूज को आपने अरिथमेटिक मीन में से x बार में से माइनस करके इस कॉलम में लिख दिया जब आपने इसको टोटल किया तो किसके बराबर आया 0 के बराबर तो जब 0 डिवाइडेड बाय 0 डिवाइडेड बाय n 0 इसके मतलब फर्स्ट सेंट्रल मोमेंट इक्वल टू 0 नाउ सेकंड कॉलम इसको देख x माइनस x बार का स्क्वायर अब ब्रैकेट के अंदर चेक करें x माइनस x बार ये वाला कॉलम है अब माइनस 0.14 का स्क्वायर स्क्वायर लिया ये आया इसका स्क्वायर लिया ये आंसर आया 0 का स्क्वायर 0 इसका स्क्वायर ये आया अब वापस फार्मूले की तरफ आए इसे क्या चाहिए डेविएशन के स्क्वायर का क्या चाहिए सम आपने सम किया तो आपके पास आया 0.1016 सम ऑफ स्क्वायर डेविएशन ऑफ ऑब्जर्वेशन फ्रॉम देयर मीन सेकंड सेंट्रल मोमेंट के जो ऊपर वाला न्यूमिरेटर है न्यूमिरेटर है उसका सम कितना आया ये आया आपके पास थर्ड सेंट्रल मोमेंट अब उस पूरी डेविएशन का क्यूब चाहिए तो मैंने क्या बनाया x माइनस x बार का क्यूब जब मैंने क्यूब किया इसका क्यूब इसका क्यूब इसका क्यूब एंड इसका क्यूब कैलकुलेटर के जरिए आप इनका क्यूब लें जब क्यूब लें इस कॉलम में आप लिख लीजिए फिर वापस आए फार्मूले की तरह इससे क्या चाहिए सम चाहिए इस कॉलम को आपने सम किया 0.013106 ये सम इसके लिए आया अब नेक्स्ट कॉलम x माइनस x बार की पावर 4 कैलकुलेटर के जरिए इस कॉलम की पावर 4 है 4 पावर है ये पावर 4 इसके बराबर आया ये पावर 4 इसके बराबर आया 0 का पावर 4 0 इसके 0 इसके पावर ये अब ये कॉलम आपके पास है x माइनस x बार की पावर 4 ये कॉलम आया वापस फार्मूले की तरह आया सम चाहिए इसको सम किया 0.005161 सारे हमारे पास आ गए हमारे पास सम ऑफ स्क्वायर डेविएशन भी आ गया सम ऑफ क्यूब भी आ गया एंड सम ऑफ फोर्थ भी आ गया स्क्वायर क्यूब एंड फोर्थ पावर ये हमने कैलकुलेट कर लिए अब इन वैल्यूज को यहां पुट करें यहां यहां पुट करें अब इसकी जगह पे पुट किया आपने 0.1016 एंड की जगह 4 जब कैलकुलेटर के जरिए डिवाइड किया इसको डिवाइड किया तो मेरे पास 0.025 दिस इज द सेकंड सेंट्रल मोमेंट फॉर दिस डेटा सेट अब इसकी जगह पे इसको पुट किया डिवाइड बाय 4 जब कैलकुलेटर के जरिए इसको डिवाइड किया 0.0033 दिस इज द थर्ड सेंट्रल मोमेंट फॉर दिस डेटा सेट अब इसकी जगह पे इसको पुट किया डिवाइड बाय 4 तो आंसर आया 0.0013 फोर्थ सेंट्रल मोमेंट फोर्थ सेंट्रल मोमेंट फॉर दिस डेटा सेट दीज आर द फर्स्ट फोर मोमेंट्स अबाउट मी फॉर दिस डेटा सेट इंडिविजुअल सीरीज डिस्क्रीट सीरीज इंडिविजुअल सीरीज के लिए अनग्रुप डेटा के लिए अब हम यहां पे मैंने दो असाइनमेंट्स आपको देनी है फॉर डिस्क्रीट सीरीज एंड फॉर कंटीन्यूअस सीरीज वो आपने खुद करनी है कैसे अब देखिए असाइनमेंट में है फाइंड मोमेंट्स अबाउट मी यानी कि सेंट्रल मोमेंट्स आपने फाइंड करने हैं आपके पास है पहला कॉलम है पहला रो है एक्स वेरिएबल का दूसरा है फ्रीक्वेंसी का एक्स के अंदर है 27, 22, 27, 32, 37, 42, 47, 52 फ्रीक्वेंसी के अंदर है 1, 4, 8, 11, 15, 9, 2 ये हमारे पास डेटा सेट है डिस्क्रीट डेटा सेट इसके लिए हम फाइंड कर रहे हैं मोमेंट्स अबाउट मी कौन से मोमेंट्स फाइंड कर रहे हैं मोमेंट्स अबाउट मी ये मोमेंट्स अबाउट मी अब हम क्या करेंगे यानी कि सबसे पहला काम हमने यहाँ पे असाइनमेंट है मैं आपको हिंट्स देता हूँ आपने सबसे पहला काम क्या करना है आपने समीशन एफ एक्स एंड समीशन एफ बराबर एम एन इसके जरिए आपने मीन को फाइंड करना है फिर आपने एम वन समीशन एफ एक्स मल्टी एक्स बार डिवाइड बाय समीशन एफ फिर आपने एम टू समीशन एफ एक्स मल्टी एक्स बार का स्क्वायर डिवाइड बाय समीशन एफ फिर आपने एम थ्री समीशन एफ
x मल्टीप्लाई x बार का क्यूब डिवाइड बाय समीशन f. फिर आपने m4 समीशन f x मल्टीप्लाई x बार के पावर 4 समीशन f. इसको आप शॉर्ट कट ले सकते हैं समीशन f d बाय n, समीशन f d स्क्वायर बाय n, समीशन f d क्यूब बाय n, समीशन f d की पावर 4 बाय n. These are the formulas for central moments using discrete series. आपने सबसे पहला काम क्या करना है, इस डेटा सेट के लिए आपने मीन को फाइंड करना है इस फार्मूला के जरिए, इस फार्मूला के जरिए फाइंड करना है. फिर आपने फर्स्ट सेंट्रल मोमेंट के लिए फार्मूला यूज करना है, और ये आपको पता है हमेशा किस बराबर आएगा, जीरो के बराबर आएगा. अब आपके पास जो कॉलम्स बनेंगे, जो आपके पास कॉलम्स बनेंगे, वो कॉलम्स कितने बनेंगे, उस कॉलम के मुताबिक आप काम करने में आपको असाइनमेंट देता हूं, मैं आपको असाइनमेंट देता हूं. ये x यानी कि आपके पास क्या आएगा, देखिए पहला कॉलम किसका आएगा, x का, दूसरा f का. x एंड f जैसे था वैसे लिखा आपने. अगला कॉलम आपके पास fx का, fx किसके लिए, मीन के लिए. तीसरा कॉलम आपके पास किसका आएगा, डेविएशन, x माइनस x बार. तीसरा कॉलम आपके पास f d का, फिर आपके पास f d, फिर आप करेंगे d का स्क्वायर, फिर आप करेंगे f d का स्क्वायर, फिर आप करेंगे d का क्यूब, f d का क्यूब, फिर d का 4, फिर f d का 4. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, ये 11 कॉलम्स बनेंगे. अगर आप इसको शॉर्ट कट करना चाहते हैं कैलकुलेटर के जरिए, तो आप डायरेक्ट फाइंड करें f एंड d, f एंड d स्क्वायर, f एंड d क्यूब, f एंड d 4. यानी यहां पे आपने सबसे पहले fx, फिर डेविएशंस, डेविएशंस को मल्टीप्लाई किया f के साथ, फिर डेविएशंस का स्क्वायर लिया, स्क्वायर डेविएशन को f के साथ मल्टीप्लाई किया, फिर डेविएशंस का क्यूब लिया, क्यूब को f के साथ मल्टीप्लाई किया, फिर डेविएशंस का 4 पावर लिया, फिर 4 पावर को f के साथ मल्टीप्लाई किया. दीज आर द कॉलम्स व्हिच आर यूज्ड टू कैलकुलेट द सेंट्रल मोमेंट्स अबाउट सेंट्रल मोमेंट्स फॉर दिस डेटा सेट, फॉर डिस्क्रीट डेटा सेट. d क्या है आपके पास, d, d बराबर है x माइनस x बार, डेविएशंस है, डेविएशंस फ्रॉम मीन, डिफरेंस फ्रॉम मीन, डिपार्चर फ्रॉम मीन, डिस्पर्शन फ्रॉम मीन. अब वैल्यूज का जो मीन से डिफरेंस आ रहा है उसको डेविएशंस कहते हैं, उसको मैंने क्या लिखा, d लिखा. क्या लिखा, d लिखा. ये तो असाइनमेंट होगी आपके पास. किसी तरह ये जो दूसरी असाइनमेंट है, कंप्यूट सेंट्रल मोमेंट्स, सेंट्रल मोमेंट्स मतलब वही सेंट्रल मोमेंट्स, सेंट्रल मोमेंट्स के मतलब है कि बीम मोमेंट्स. अब डेटा किस किस्म का है, कंटीन्यूअस है, क्लासेस फ्रीक्वेंसी 0 से 9, 10 से 19, 20 से 29, 30 से 39, फ्रीक्वेंसी क्या है, 2 4 3 एंड 1. अब ये डेटा सेट है आपके पास कौन सा, कंटीन्यूअस सीरीज है. ये असाइनमेंट मैं आपको देता हूं, इसके लिए आपने सेंट्रल मोमेंट्स फाइंड करने का, फाइंड करने सेंट्रल मोमेंट्स फाइंड करने, सेंट्रल मोमेंट्स फाइंड करने. इसके तरीका और इसके तरीका फार्मूला दोनों सेम होंगे, लेकिन एक ही फर्क आएगा, वो क्या होगा, इस डेटा सेट के अंदर आपके पास एक्स की वैल्यूज नहीं है, एक्स की वैल्यूज नहीं है. वो कहां से आएंगी, पिछले कई लेक्चर्स के अंदर बार बार हम इसको डिस्कस कर चुके हैं, बार बार हम इसको फाइंड कर चुके हैं कि ये एक्स कहां से आएगा. एक्स आपके पास होगा मिड पॉइंट्स या मिड वैल्यूज. ये जब एक्स आएगा आपके पास, एक्स आ जाएगा और साथ में फ्रीक्वेंसी, एक्स आएगा क्लासेस से 0 प्लस 9 डिवाइडेड बाय 2, 10 प्लस 19 डिवाइडेड बाय 2, 20 प्लस 29 डिवाइडेड बाय 2. तो इस कॉलम के अंदर लिख दिया, दीज आर द मिड वैल्यूज, दीज आर द मिड वैल्यूज, दीज आर द मिड पॉइंट्स. फिर उसी तरह आपने फार्मूला के अंदर आपको क्या चाहिए, कौन से कॉलम चाहिए, फिर आपको fx मीन के लिए, फिर आपको डेविएशन चाहिए, फिर आपको f डेविएशन चाहिए, फिर आपको d स्क्वायर चाहिए, फिर f d स्क्वायर चाहिए. इसी तरह d क्यूब का कारण, फिर f d क्यूब का कारण, फिर f d 4 का कारण, d फिर अगला कारण होगा f मल्टीप्लाई बाय d 4, यानी कि m1 के f समीशन f d बाय n, m2 क्या होगा समीशन f d स्क्वायर बाय n, अगला क्या होगा समीशन f
b cube by n. अगर क्या होगा समीकरण f b 4 by n. तो आपके पास कितने कॉलम बनेंगे? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11 कॉलम इसके अंदर ही बनेंगे. 11 कॉलम किसके अंदर? 11 कॉलम इसके अंदर ही बनेंगे आपके पास. तो dear viewers, dear students, ये वो काम है जो आपने डिस्कस कर चुके हैं हम. ये आपके पास से असाइनमेंट है, डिस्क्रीट डेटा है, असाइनमेंट है, कंटीन्यूअस डेटा है. इसके लिए सबसे पहला काम मीन को फाइंड करना है उसी फार्मूला से, ये वाला. फिर इसके लिए भी मीन फाइंड करने आपने एक्स की वैल्यूज फाइंड करनी है, मिड पॉइंट वो हमने डिस्कस कर दी है. तो डियर व्यूअर्स, डियर स्टूडेंट्स, ये आप खुद ही सॉल्व करें. फाइंड फर्स्ट फोर मोमेंट्स अबाउट मीन, फाइंड फर्स्ट फोर मोमेंट्स अबाउट मीन, ये दो असाइनमेंट्स हैं. अब हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जाते हैं, मोमेंट्स अबाउट प्रोविजनल मीन ए, मोमेंट्स अबाउट एन आर्बिट्री वैल्यू ए, मोमेंट्स अबाउट एनी वैल्यू ए, मोमेंट्स अबाउट एनी पॉइंट ए, या मोमेंट्स अबाउट या रॉ मोमेंट्स, या रॉ मोमेंट्स. नाउ वी डिस्कस रॉ मोमेंट्स. हम रॉ मोमेंट्स को डिस्कस करेंगे. जब रॉ मोमेंट्स हम डिस्कस कर लेंगे प्रैक्टिकल एग्जांपल के जरिए, प्रैक्टिकल एग्जांपल के जरिए, न्यूमेरिकल एग्जांपल के जरिए, देन वी कन्वर्ट, देन वी कन्वर्ट रॉ मोमेंट्स इनटू सेंट्रल मोमेंट्स, इनटू सेंट्रल मोमेंट्स. तो हमारे पास है ये एग्जांपल है, हमारे पास एग्जांपल है, कंप्यूट फर्स्ट फोर मोमेंट्स अबाउट द प्रोविजनल मीन 2, a बराबर है 2 फॉर द डेटा 1 1 0 2 2 3 1 0 1 3. ये कितनी वैल्यूज है? n बराबर है 10. देयर आर टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज इक्वल टू 10. दिस इंडिविजुअल सीरीज है. अब अपने सेंट्रल मोमेंट्स की बात नहीं हो रही है, अब किसकी बात हो रही है? अब हमें प्रोविजनल मीन, यानी कि मोमेंट्स अबाउट एनी वैल्यू, मोमेंट्स अबाउट एन आर्बिट्री वैल्यू, मोमेंट्स अबाउट एन प्रोविजनल मीन ए, उसकी बात हो रही है. Which are represented by m1 prime, m2 prime, m3 prime and m4 prime. Now we calculate, we compute the moments about provisional mean A. 2, then we convert these raw moments into central moments. Central moments. अब हम क्या करेंगे? अब इसके लिए हम क्या करेंगे? वही calculations हैं. Solution क्या होगा? बस m1 prime क्या होगा? Summation. सुनके आपके पास individual series है. तो x minus a divided by n. फिर m2 prime summation x minus a square by n. फिर इस तरह हमारे पास क्या होगा? m3 prime summation x minus a का cube by n. m4 prime summation x minus a 4 divided by n. These are the first four moments about a provisional mean a. Provisional mean a. Provisional mean a. Any value a or arbitrary value. Okay. फॉर इंडिविजुअल्स हमने इस डेटा सेट के लिए फार्मूले लिख लिए. अब हमने कैलकुलेशन करनी है. सबसे पहले काम किसका आएगा? एक्स का आएगा. किसका आएगा? एक्स का. एक्स के बाद हमारे पास कितने काम बनेंगे? 1 2 3 4 चार कॉलम स्कोर बनेंगे. कौन से? एक्स माइनस ए, एक्स माइनस ए का स्क्वायर, फिर एक्स माइनस ए का क्यूब, फिर एक्स माइनस ए का यह हमारे पास बनेगा. फिर 1 1 0 2 2 3 1 0 1 3. अच्छा जी, ये हमारे पास x की वैल्यू है और हमारे पास a कितना है फ्रॉम डेटा सेट 2. Provisional mean हमारे पास कितना है? 2. है 2. 2 is the provisional mean, any value arbitrary value from the given data set. उसी data set के अंदर से value आपने उठाई हुई है, या वो mention करेगा question के अंदर, mention करेगा, लेकिन mention तो करेगा लेकिन वो data के अंदर से ही mention करेगा. ओके, अब हम क्या करेंगे? सबसे पहला काम, पहले first moment about provisional mean a, x minus a चाहिए. 1 minus 2 minus 1 1 minus 2 minus 1 0 minus 2 minus 2 2 minus 2 0 2 minus 2 0 3 minus 2 1 1 minus 2 minus 1 0 minus 2 minus 1 and 2 and 1 3 minus 2. आपने x की जगह ये वैल्यूज पुट की और a की जगह 2, a is fixed, a is
provide me equal to 2. हम यहां पे लिख सकते हैं, हम यहां पे लिख सकते हैं 2, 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 x की जगह पे लिख सकते हैं 2. तो x minus x की वैल्यूज को, x is the variable and 2 is the fixed value. बस x की वैल्यूज को माइनस करते जाएं, इस कॉलम के अंदर लिखते जाएं. फिर अगला कॉलम x minus 2 का स्क्वायर. आपने इसी कॉलम में लिखिए, आप देखें आपके पास x minus 2 ये है ब्रैकेट के अंदर 1. अब मैं लिखता हूं minus 1 का स्क्वायर 1, minus 1 का स्क्वायर 1, 2 का स्क्वायर 4, 0 का स्क्वायर 0, 0 and 1 का स्क्वायर 1, 1 का स्क्वायर 1, 4, 1 and 1. ये हमारे पास आ जाएगा. फिर हमने जब इसको सम किया, इनको सम किया, सम करने के बाद ये आता है मेरे पास minus 6. फिर इसको सम किया तो कितना आता है हमारे पास, ये 14. 14 is the sum for this. 6 minus 6 sum for this. अब x minus 2 का cube. अब इसी कारण का आपने cube देना है. क्या लेना है? Cube देना है. ये भी calculate करके आप देख लें. Minus 1 raised to power cube 3 equal to जो answer आएगा, वो answer क्या आएगा? ये minus 1 answer आएगा. इसका minus 1 आएगा. इसका minus 8. इसका 0. इसका 0. इसका 1. इसका minus 1. इसका minus 8. इसका minus 1. इसका 1. फिर इसको आप sum करेंगे. इसको आप सम करेंगे, क्या करेंगे? सम करेंगे, सम करेंगे. तो मेरे पास सम बनता है माइनस 18, माइनस 18. इसको सम करने के बाद माइनस 18, 14 माइनस 6. अब x माइनस 2 की पावर 4 कैलकुलेटर में आप लिखें कि माइनस 1 पावर 4 इक्वल टू कितना आएगा? 1, 1, 16, 0, 0, 1, 1, 16, 1, 1. These are the values for x minus 2 to the power 4. ये काम आप बनाए, बात क्या होगा, आपको बहुत बनते जाएंगे. जब इसका सम लिया कितना है? 36. 36 minus 18, 14 and minus 6. These are the sum of values for deviation from any value. Provide me mean 2. Any value 2. अब इन values को put कर रहे हैं, आपने values को आपने put कर रहे हैं formula के अंदर, आपने put कर रहे हैं, जी put कर रहे हैं. m1 prime summation x minus 2 का power 1 divided by n कितना है मेरे पास? minus 6 by 10 कितना है? minus 0.6. minus 0.6, minus 0.6 is the first moment about any value a. m2 prime summation x minus 2 का square divided by n. तो ये कितना है मेरे पास? 14. 14 by 10. 1.4. 1.4 is the second moment about probability mean 2. अच्छा, third summation x minus 2 का cube by n. तो cube कितना है? minus 18 by 10. minus 1.8. minus 1.8. minus 1.8 is the third moment about probability mean 2. अच्छा, m4 बराबर है summation x minus 2 का 4 divided by n. तो x summation x minus 2 का 4 कितना है? 36 by 10. 3.6. 3.6 is the value of fourth moment about any value a. Provide to me 2. Any value 2. Any point 2. These are the moments about any value 2. Provide to me 2. 1 minus minus 0.6, 1.4, minus 1.8, 3.6. These are the moments about provisional mean 2. ये हमने find कर लिए, discuss कर लिए. अब हम इनको convert करेंगे. इन moments को हम convert करेंगे इसमें central moments. इसमें central moments में convert करेंगे. Central moments जब हम convert करेंगे, वो अब convert करने के लिए हमारे पास now convert mean moments into raw moments into central moments. And the raw moments को, ये जो raw moments हैं, इनको central moments के अंदर convert करने हैं. How we convert? We have the relations. M1 बराबर है M1 prime. M1 prime. तो हमेशा क्या होगा? Zero होगा.
क्या होगा? जीरो होगा. द फर्स्ट मोमेंट अबाउट बी इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो. एम टू, एम टू प्राइम एम वन प्राइम का स्क्वायर. दिस इज द रिलेशन बिटवीन, दिस इज द रिलेशन फॉर सेकेंड सेंट्रल मोमेंट. एम टू बराबर है एम टू का, एम टू प्राइम कितने बजा 1.4 का 1.4 माइनस एम वन प्राइम माइनस 0.6. वैल्यू स्पोर्ट करने के बाद आपने कैलकुलेटर को दबाया हिलाया तो आपके पास आंसर आया 1.04. दिस इज द सेकंड सेंट्रल मोमेंट, सेकंड सेंट्रल मोमेंट. अब हम अगला करते हैं एम थ्री, एम थ्री प्राइम अच्छा जी माइनस 3 एम वन प्राइम एम टू प्राइम प्लस 2 एम वन प्राइम का क्यूब. अब वैल्यूज पुट करें एम थ्री प्राइम कितना है माइनस 1.8 माइनस 3 जब एम वन प्राइम कितना है माइनस 0.6 एम टू प्राइम कितना है 1.4 प्लस 2 जब एम वन प्राइम कितना है माइनस 0.6 का स्क्वायर, का स्क्वायर स्क्वायर का क्यूब. आपने इनकी जगह पर वैल्यूज पुट करी. दीज आर दी मोमेंट्स अबाउट प्रोविजनल मीन ए सेंट्रल मोमेंट. जब हमने कैलकुलेटर के जरिए इसको सॉल्व किया, सॉल्व करने के बाद जो मेरे पास जमा तफरी करने के बाद जो आंसर आया 0.29 इज अ थर्ड सेंट्रल मोमेंट, फर्स्ट सेकंड सेंट्रल मोमेंट यूजिंग द रिलेशन, यूजिंग द रिलेशन. अब हम एम फोर के लिए रिलेशन यूज करते हैं. एम फोर इज द फोर्थ मोमेंट अबाउट बी. तो एम फोर प्राइम अच्छा जी माइनस 4 एम वन प्राइम एम टू प्राइम अच्छा जी प्लस 6 एम वन प्राइम का स्क्वायर एम टू प्राइम माइनस 3 एम वन प्राइम का 4. दिस इज द रिलेशन फॉर फोर मोमेंट अबाउट मी. वैल्यूज पुट करें भाई एम फोर प्राइम 3.64 सर्वे एम वन प्राइम माइनस 0.6 सर्वे एम थ्री प्राइम माइनस 1.8 प्लस 6 एम वन प्राइम का स्क्वायर माइनस 0.6 का स्क्वायर सर्वे एम टू प्राइम माइनस 3 एम वन प्राइम माइनस 0.6 की पावर 4. आपने जस्ट वैल्यूज पुट कर ली हूबहू और ऊपर जो स्क्वायर जो प्लस आते हैं वो आपने उस तरह लिख लिए आपने. तो कैलकुलेटर के जरिए इसको सॉल्व किया, कैलकुलेटर से सॉल्व किया 2.12. ये आपके पास आया द फोर्थ मोमेंट अबाउट बी. यूजिंग द रॉ मोमेंट्स वी गेट द सेंट्रल मोमेंट्स यूजिंग द रिलेशनशिप्स बिटवीन द सेंट्रल मोमेंट्स एंड रॉ मोमेंट्स. एम वन की जो रिलेशन यूज किया, एम टू का जो रिलेशन यूज किया, एम थ्री का रिलेशन यूज किया, तो हम क्यों रॉ मोमेंट यूज करते हैं ये टॉपिक हमने डिस्कस किया हुआ है. व्हेन द अरिथमेटिक मीन या मीन इज द फ्रैक्शनल वैल्यू then the calculations are very difficult. Then we move towards the provisional mean, yani ki raw moments. Raw moments find karne ke baad hum convert karte, we convert the raw moments into central moments using these relations jo maine aapke sath discuss kar di, aapke samne example ke sath discuss kar di. To inshallah next topic ke andar hum assignments ke sath aate hain in inke liye aur sath mein moments about zero ko bhi discuss karenge, unke relations ko bhi discuss karenge. Tab tak ke liye Allah Hafiz.